नमस्कार, मैं तारिक हाशमी। आप देख रहे हैं सागर टीवी न्यूज़.com। सागर टीवी न्यूज़.com की चुनाव यात्रा आज बीना में है और हम हैं बीना के सबसे मुख्य जो जगह है वो है रेलवे स्टेशन। मैं बीना के रेलवे स्टेशन पर हूं और इस वक्त आप देख रहे होंगे कि मैं एक रिक्शे में बैठा हुआ हूं और यहाँ पर मेरे साथ रिक्शे वाले भी हैं बात करने के लिए और बहुत सारे ऑटो वाले भी हैं जो ऑटो रिक्शा चलाते हैं, वो लोग हैं। उनसे हम बात करेंगे क्योंकि करीब 1000 से ज़्यादा यहाँ पे ऑटो रिक्शा वाले हैं। 2000 ना, बहुत बड़ी संख्या होती है। क्या नाम है साहब आपका? मेरा मोहम्मद अल्ताफ खान। अल्ताफ साहब, क्या करते हैं आप? ऑटो ही चलाता हूँ। कब से चला रहे हैं ऑटो? मैं ऑटो चला रहा हूँ 2005 से। 2005 से ऑटो चला रहे हैं जी, और बल्कि पहले से। अच्छा, कितनी कमाई कितनी है अभी? दिन भर में मुश्किल से डीजल काट के 300 रुपये नहीं होते साहब। तो फिर कैसे चलता होगा? अरे क्या करते हैं साहब, वो तो छोटा परिवार है, बस हम दो, हमारे दो। अच्छा, इस वजह से हाँ, वो चल जाता है, नहीं तो कहाँ से चलेगा? आप बता दीजिए, महंगाई के इस राज में आज से एक बीमा बता रहा हूँ मैं जी कि जो 4 साल पहले 3200 रुपये का होता था, हाँ, हाँ। वो आज 84 रुपये का है। अच्छा, 4 साल में 84 रुपए का बीमा? 8400 का, जो 8400 3200 का था। अच्छा जी, थर्ड पार्टी, और फर्स्ट तो 9000 से ऊपर नाक गया। तो बच्चे कितने हैं? 2 आपके? दो। कितनी उम्र कितनी है उन बच्चों की? मेरे बच्चे की एक की है 25 साल हाँ। और एक की है 22 साल। 2 लड़के हैं। हाँ। तो बेटे जो क्या क्या कर रहे हैं आजकल आपके? एक मिस्त्रीगिरी का काम करता है साहब, हाँ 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 बड़ा वाला, हाँ और छोटा अभी पढ़ाई पूरी करी है उसने, हाँ। जॉब की तलाश में है। अच्छा अच्छा, सुन ले ऊपर वाला तो। और टेलरिंग का काम भी करता है साथ में। अच्छा, अभी टेलरिंग। पढ़ाई के बाद। हाँ, तो पढ़ाई कर रहा, दोनों की करा? हाँ जी, एक ने फाइनल कर लिया। बड़ी मुश्किल से, बड़ी मशक्कत के वो तो साथ। थोड़ी सी बाप दादाओं की किसानी थी, उस चक्कर में करा ली, नहीं तो अपन करा ही नहीं अच्छा, मैं अब पाते। आपसे राजनीति की बात करता हूँ। जैसे कि महेश राय भाजपा से और शशि केसोरिया कांग्रेस से लड़ेंगे चुनाव। हाँ, क्या सोचते हैं आप बीना को लेकर? वो महेश राय का ही है सर। महेश राय जी, जीत जाएंगे? जीत जाए। क्यों? उनमें लाइक ही है सर, व्यवहार भी है। व्यवहार अच्छा है। मोहब्बत। आपका हाँ। नाम नेम प्लेट लिखी हुई है अल्ताफ खान, है ना? हाँ। तो जरा इसको मतलब ये तो फिर ये जैसे कि नाम के हिसाब से तो आपको कांग्रेस ही होना चाहिए था नहीं ना? नहीं, ऐसे ये कांग्रेसी मतलब नहीं है, कांग्रेसी है, मगर क्या है कि साहब एक आदमी का वो भी होता है व्यवहार। अच्छा, तो मतलब संबंध होंगे पहले? नहीं नहीं, कोई संबंध नहीं है। अच्छा अपन ऑटो वाले अपने किससे संबंध होंगे? अच्छा, हाँ। ये भी सही है। और क्या। चलिए, ये किसका रिक्शा है भाई? ये रिक्शा? अच्छा, हाँ। ये आपका रिक्शा है। मैं आपके रिक्शे में बैठ गया और आपको नीचे उतार दिया, बुरा तो नहीं लगा? नहीं खाएगा। अच्छा, ये बताओ कब से चला रहे हो रिक्शा? मेरे को 40 साल हो गए चलाते 40 साल? 40 साल। तो 40 साल में ऑटो नहीं खरीद पाए? नहीं क्यों? यही चलाता हूँ मैं नहीं चलाता हूँ ऑटो। कितने रुपए सवारी लेके आते हो शहर से? बच्चे करता हूँ स्कूल के। कितने बच्चे लेके जाते हो एक बार में? एक दफे में 3-4 बच्चे, 3 या 3-4 बच्चे हाँ। लेके जाते हो तो महीने के पैसे लेते हो? महीने के पैसे देते कितने रुपए लेते हो एक बच्चे के? 400 रुपये। 400 रुपए? 400 रुपये। कम होता है ना वो तो? अब तो क्या करें साहब, इससे ज़्यादा कोई नहीं देता है। अच्छा, हाँ, फिर उसके बाद जैसे स्टेशन पे आ गए तो यहाँ से कितनी सवारी मिल जाती होंगी? धंधे ही नहीं है, मजदूरी नहीं है। 1-2 चक्कर लग गए तो लग गए, नहीं तो बैठे हैं सीधे चले आते घर। अच्छा, हाँ, स्कूल तो बच्चे घर में करते। और लोग भी हैं कमाने वाले या आप अकेले ही हैं? 4 लड़के 1 लड़की है। लड़के शादी हो गई सबकी? लड़के की हो गई शादी। लड़की की, बेटी की शादी हो गई? हाँ, बेटी की हो गई। बच्चों बेटों की नहीं हुई? नहीं, अभी नहीं हुई। तो बेटी की शादी क्या मुख्यमंत्री कन्यादान योजना में की थी? नहीं, तो घर से ही की? घर से की है। अच्छा, योजना का लाभ आप मिला कि नहीं मिला? वो नहीं क्यों नहीं साहब, मिला? वो मुझे भी नहीं मिला, मैंने भी करी है अपने छोटे लड़के की मुख्यमंत्री से, मगर कुछ मिला ही नहीं है लाभ। नहीं तो वो सम्मेलन में तो हो गई हाँ, होगी। सम्मेलन से करी है ना, हाँ, मुगाली सम्मेलन से करी थी, मगर उसका वो 20,000 का लड़की को चेक मिलता है, वो भी नहीं मिला। नहीं मेरी मिला, दुल्हन वो को तो। सिर्फ वहाँ पे वो हाँ, सम्मेलन में हो गया। हाँ, वो सम्मेलन में हो गई। तो बीना को शहर में कोई विकास हुआ कि नहीं हुआ? नहीं, अभी नहीं हुआ। नहीं हुआ? कैसा होना चाहिए बीना का विधायक? बीना को बताया कि अच्छे ही हैं। अच्छे हैं? हाँ, महेश राय अच्छे हैं? हाँ, अच्छे हैं। शशि केसोरिया? वे भी ठीक है बिहार में, वे भी बढ़िया है। वो भी बढ़िया। हाँ, वो भी बढ़िया है। दोनों दमदार हैं हाँ, लेकिन, बिल्कुल। है ना? टक्कर का गेम है। नाम क्या है आपका? आओ ना जरा, टक्कर की बात हो रही है तो फिर हम भी रिक्शे से उतर गए ना। आओ ना, क्या नाम क्या है? जीतन। टक्कर होगी बीना में? और क्या, टक्कर खरीदते भी है, बीना से भी है। अच्छा, हाँ, तो बीना में कैसी टक्कर होगी जरा बताओ हमें खुल के। दोनों जन बराबरी के आदमी है। हाँ, हाँ, नहीं जीत पाएंगे अब की बार। है क्या हो गया? महेश राय नहीं जीत पाएंगे। क्यों? नहीं जीत पाएंगे। वजह क्या है? कुछ भी विकास नहीं किया है। क्या हुआ बताइए, आपने देख लीजिए रेलवे स्टेशन, देख लीजिए ना। हाँ, अब रेलवे स्टेशन तो महेश रेलवे राय स्टेशन पे क्या नहीं मिल रहा है बताइए, क्या नहीं मिल रहा है यहाँ पे?
रिक्शा वाले अब आपको बता रहे हैं ना क्या दिक्कत है, बताइए। आप तो खुद समझ रहे हैं। हाँ हाँ हाँ। गुटखा अंदर मिल रहे हैं, दारू अंदर मिल रही, बताइए क्या नहीं मिल रहा अंदर। स्टेशन के अंदर शराब मिल रही है, क्या नहीं मिल रहा है, ये बताइए। युवाओं का कहना है कि क्या नहीं गुटखा मिल तो रहा है चलिए अंदर, ठीक है, बताइए। लेकिन शराब मिलती है स्टेशन के अंदर, क्या गंभीर नहीं मिल रहा मामला है ये। बताइए, मैं बता रहा हूँ क्या नहीं मिलता अंदर, बताइए। सब कुछ मिल रहा है अंदर, स्टेशन के अंदर। हाँ अंदर स्टेशन के अंदर। क्या सिटी में आप कहीं के स्टैंड के अंदर देखिए, स्टैंड पे खुद दारू की कलारी है। बताओ ये गलत कह रहा हूँ क्या? स्टैंड के अंदर कलारी है, बताइए। स्टैंड के अंदर वो कलारी बात अलग है, कलारी बात अलग है। आप स्टेशन को लेके बात कर रहे हो। स्टेशन पे गुटखा बिकते हैं, हाँ। बताइए नहीं बिकते क्या? बताओ आप नहीं, लोग। आप लेकिन- शराब की बात कर रहे हो, शराब। भैया जी आप बताइए, शराब 1 किलोमीटर अंदर शराब मिलती है? 1 किलोमीटर, ये बताओ। स्टेशन और 1 किलोमीटर में बहुत फर्क है। स्टेशन नहीं नहीं नहीं, देखो आरोप लगाना एक तरीके का आरोप लगा देना, स्टेशन पे शराब का आरोप लगा देना, ये भारत सरकार के व्यवस्थाओं पर सवाल ये निशान खड़ा कर दिया। आप सही बताओ क्या है मामला? स्टेशन के कितने दूर तक शराब नहीं मिलनी चाहिए, बताइए आप। स्टेशन कितने अंदर नहीं मिलनी चाहिए शराब? नहीं, आपने स्टेशन की बात कही। तो कितने अंदर तक नहीं मिलनी चाहिए? 1 किलोमीटर तक। हाँ, फिर तो क्या? तो एक आपने कहा कि अंदर शराब 1 मिल रही किलोमीटर है। तक मिलनी चाहिए कि नहीं? नहीं, ये बात आपको, आप बताइए कि 1 किलोमीटर है कि नहीं है? वो रेलवे ने दिया है भैया। वो रेलवे, वो वहाँ पे कलारी खुली है, वहाँ पे कलारी खुली है। युवाएं थोड़ा उत्साह में बोलना चाहते हैं कि वो क्यों नहीं बोलेंगे आप? बिल्कुल बिल्कुल युवा क्या क्या है, करते घर पे क्या? परिवार वाले हैं। क्या करते क्या हो ये बताओ। मैं सर वो कंस्ट्रक्शन में काम करता हूँ, सुपरवाइजर हूँ। अच्छा, कितने रुपए मिल रहे हैं आजकल? 15,000 मिलते हैं सर। 15,000 रुपए चल जाता है घर का। शादी वादी हुई कि नहीं हुई? अभी शादी हो गई सर मेरे कब बच्चे। हो गई? कितने बच्चे? 6 साल हो गई, एक बच्ची है मेरी। अच्छा, एक बच्ची। क्या पढ़ती है? हाँ बच्ची पढ़ती छोटी है। अच्छा अच्छा, कहाँ रहते हो बीना में? बीना में तो मैं रहता हूँ लखनऊ में, एक्चुअली अभी आया हूँ सर, तो अभी घर जा रहा हूँ। वो बीना के ही हो क्या? हाँ आता रहता हूँ, 2 महीने में आता हूँ, हर महीने। अच्छा, लखनऊ के हैं ये, उत्तर प्रदेश में रह रहा है, इनमें वो बात आ गई। नाम क्या है आपका? नाम क्या है? सुरेश। हाँ? सुरेश। क्या करते हो? हम तो गांव से भी यहाँ आए, कहाँ, कौन से गांव से आए? खुराई तहसील ग्राम बहरोल। अच्छा, खुराई तहसील ग्राम बरोल। बहरोल कहाँ जा रहे हो? यही आए एक। पंजाब मेल स्टेशन पे लग गई है, जाना हो तो चले जाओ। नहीं कहीं नहीं जा रहा है। अच्छा, दूसरी ट्रेन से जाओगे। ऑटो वाले और कौन है यहाँ पे? क्या नाम क्या है आपका? हमारा नाम भूरा। अच्छा, ये रिक्शा है आपका? हाँ, रिक्शा चला रहे। कितनी सालों से चला रहे रिक्शा? हम 10 साल हो गए। हाँ? 10 साल। 10 साल है। कैसा होना चाहिए बीना का विधायक? बिना का विधायक सचिव क्या थोड़ी जैसा। अच्छा, शशि केतोरिया को जीतना है इस बार, आप जिताएंगे? क्यों, क्या बात है ऐसी? वो रॉयल आदमी है, अच्छा, रॉयल आप पर्सन क्या? अच्छा, क्या रॉयल्टी उनमें जरा बताओ हमें। व्यवहार अच्छा है उनका, सम्मान अच्छा है, हाँ, परिवार अच्छा है उनका। अच्छा, महेश राय ठीक आदमी नहीं है मतलब आपकी नज़र में? हाँ, हमारे नजर में कोई नहीं है। महेश राय तो यही नहीं है। ये रोडे देखो, गड्ढा हो रहा है पूरी रोडों पे। हाँ, इधर मार्केट पे कोई गड्ढे हो रहे हैं। क्या काम करवाए नहीं, बाढ़ में काम करवाए नहीं है। कहीं काम नहीं करवाया। कहाँ काम? क्या नाम है भाई आपका? बड़े हेडफोन लगाए हुए, क्या बात है? कौन सा गाना सुन रहे हो? नहीं सुन रहे तो बंद है। अच्छा, बंद है। अच्छा, नहीं ना, लेकिन मोबाइल में लगाए ना। क्या काम करते हो? ऑटो चलाते। कौन सा है ऑटो तुम्हारा? ये खड़ा है। अच्छा, ये कितने रुपए सवारी ले रहे हो सिटी से स्टेशन तक? सर्वोदय तक का 10 रुपये है, हम्म, अम्बेडकर से 15 रुपये, बस स्टैंड से 15 रुपये। अच्छा जी। तो कितने ले जाते हो कमा कर घर? अब तो यही है साहब, 300-250 डीजल निकाल के हो जाता है। अच्छा, जी। तो कैसा होना चाहिए आज बीना का विधायक? अब वो तो साहब ऐसा है कि सभी को देखना है बारी बारी। 5 साल इनको देखा है तो अब इनको भी देखना पड़ेगा, किसको? अपने शशि केतोरिया जी को। अच्छा, शशि केतोरिया की मतलब कल टिकट हुए, लहर चलने लगी क्या? अब लहर का तो अभी पता नहीं है, अपन तो अपने काम से मतलब रख रहे हैं। हाँ, महेश राय का विरोध क्या है? महेश राय भी तो सज्जन आदमी है ना। नहीं ऐसा कुछ नहीं है, विरोध तो कोई नहीं कर रहा ना, अपन उनकी बोल रहे हैं। हाँ। भाई देखो 5 साल इनको चांस मिला है तो 5 साल इनको भी मिलना अच्छा, चाहिए। चांस मतलब बदलना चाहिए, इस बार थोड़ा बदलना चाहिए मामला। क्या नाम है भाई आपका? सर घनश्याम रजक। घनश्याम जी, क्या करते हैं आप? सर ऑटो चलाता हूँ। ऑटो चलाते हैं। कब से चला रहे हो ऑटो? सर तकरीबन 1.5-2 साल हो गया। 1.5-2 साल। क्यों ऑटो की लाइन में कैसे आ गए? तुम तो युवा हो, तुम्हें तो कुछ और करना चाहिए था सर ना? ऐसे ही आ गया था, हैं? ऐसे ही। कैसा होना चाहिए बीना का विधायक? ठीक होना चाहिए। ठीक कैसा? आपकी नज़र में ठीक क्या होता है वो बताओ ना। सर विकास होना चाहिए, जो अभी हो ही नहीं रहा अभी फिलहाल। अच्छा, क्या? तो कैसे कब होगा विकास फिर? कैसे होगा विकास? बिना रिफाइनरी से कोई फायदा हुआ नहीं हुआ आप लोगों को, ऑटो वालों को? सर फायदा तो कुछ नहीं हुआ सर, घाटी बोल रहा है ऑलरेडी सर, सवारी बहुत कम उतर रही है, मतलब धंधा पूरा इनके आने से सर महंगाई बढ़ गई है काफ़ी सारी, इससे धंधा बिल्कुल बिना रिफाइनरी को लोगों को, एक तो ये है कि यहाँ पे वादा किया गया था जब बिना रिफाइनरी बीना आई थी कि हम रोजगार देंगे,
रोजगार तो मिला नहीं, पॉल्यूशन भी हो गया यानी और फिर उसके बाद जो है ये लोगों का ये भी कहना है बीना रिफाइनरी आने की वजह से बीना में जो है ना महंगाई और ज़्यादा बढ़ी है। ये सही बात भी है कि महंगाई बढ़ी है और फ़ायदा नहीं, लोगों को यहाँ का नुकसान ज़्यादा होता है। जी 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 जी। नाम क्या है भाई साहब आपका? शफीक खान। क्या करते हैं साहब? आप भी ऑटो चलाते हैं? बेरोजगार है साहब। अरे बेरोजगार, यहाँ स्टेशन पे क्या कर रहा है फिर बेरोजगार? बस आ रहे हैं, अभी जा रहे थे बाहर। यहाँ एक बात और है, यहाँ पे बीना में हम रहे हैं यहाँ पे, तो बीना में घूमने की जगह कुछ नहीं है। लोगों का जब मन होता है ना घूमने का, दिल चाहता है उनका घूमने के लिए, पर्यटन स्थल नहीं है यहाँ पे, तो वो स्टेशन पे आते हैं। आप सोचिए बीना रिफाइनरी है कितना बड़ा, भारत के नक्शे पर बीना रिफाइनरी की वजह से बीना का नाम आया, दुनिया के नक्शे पर आया, लेकिन यहाँ पर कोई यहाँ के लोगों के लिए घूमने की जगह नहीं है, तो इसलिए लोग स्टेशन पर आते हैं घूमने के लिए। बीना का विधायक कैसा होना चाहिए साहब? बीना का विधायक साहब पब्लिक की समझ सके, और हम तो ये चाहते हैं जैसे राजस्थान की पब्लिक है, हर 5 साल बाद सरकार चेंज होना चाहिए ताकि विकास होता रहता है, भ्रष्टाचारी भी खत्म हो जाती है, भ्रष्टाचार भी खत्म होती है और अधिकारी भी सुनते हैं, गरीबों की भी सुनेंगे, आम आदमी भी सुनेंगे। पूरी सरकार चेंज होती जी हाँ, हर 5 साल में। राजस्थान के जी जी हर 5 साल में चेंज होना चाहिए सत्ता। लेकिन यहाँ तो हमने 15 साल से यही है भारतीय ना जनता पार्टी बैठ रखी है ना। वही तो गलत है सर, इसीलिए तो विकास हो नहीं पाते हैं। भ्रष्टाचार इसीलिए है भाई, अपन कहीं काम करने जाओ या राशन लेने जाओ, राशन में भी भ्रष्टाचार है। राशन की दुकान पे 1 रुपए किलो गेहूं मिलता है, वहाँ ही वो लोग सप्लाई कर देते हैं, 1500 के बोरे बेच देते हैं, 100 रुपए का उनका बोरा मिल रहा है, 1500 का दूसरों को देते हैं। बेरोजगारी कुछ नहीं है। क्या करोगे फिर? अब सरकार अब चेंज हो तो कुछ युवाओं का सोचे। अब वो तो कह देते हैं कि मैंने ये कर दिया वो कर दिया, करने का कुछ है नहीं है, नहीं होगा, इसलिए चेंज होना चाहिए। आप कहाँ से आ रहे हैं साहब? कहाँ जा रहे हैं आज आप? हम यहीं से आए साहब। कहाँ जल्दी? मुगावली मुगावली जा रहे हैं। कौन सी ट्रेन से जाएंगे? अभी ये गुना बीना छपड़ा आती ना, गुना बीना छवड़ा छकड़ा छकड़ा निकल गया। गुना बीना ट्रेन निकल गई। चलो जो भी मिलेगी। अब 7:30 पे 7:30 चलो उससे चले जाइए। हाँ और क्या, नहीं चेंज तो होना चाहिए, नया चेहरा दिखना चाहिए। सही बात है कि 15 साल में कुछ भी नहीं हो रहा, वो आप कह रहे हैं वो सही बात है। नहीं मैं नहीं कह रही है भैया जो खड़े कह रहे नहीं, बढ़िया जनता जो बोल रही है वो सही बात है। क्या कि 15 चेंज होना चाहिए, नया चेहरा दिखना चाहिए। 15 साल में एक ही चेहरा दिख रहा है, कुछ नहीं करने दे रहा, सीधी बात है। इस बार मूड है कि मूड है, बिल्कुल मूड है, बन के ही है, मूड बना के ही रखेगा, चेंज होना चाहिए। आप करते क्या हैं? हमने जड़ी बूटी काम करता हूँ। जड़ी बूटी का काम करते हैं। कितना खेती किसानी नहीं है? नहीं खेती किसानी है, थोड़ी सी है। अच्छा, 2-5 गुलाब का धंधा बन पाया नहीं बन पाया खेती? नहीं अभी गुलाब का नहीं बना। लाभ का धंधा नहीं हुआ? नहीं लाभ का हुआ, क्यों नहीं हो रहा लाभ का? चीफ मिनिस्टर साहब कहते हैं ना लाभ का धंधा। नहीं लाभ का। अच्छा हाँ, नहीं बना। लाभ ना पैसे मिल रहे, भाव अंतर का आज तक पैसा नहीं आया, देते नहीं, वो तो भाषणबाजी करते हैं, देते कुछ नहीं है। अच्छा, योजनाओं के नाम पे 20,000 योजनाएं चल रही हैं शिवराज सिंह चौहान की, 1-2 ही मिल जाए आदमी को तो बहुत बड़ी बात है। हर जगह भ्रष्टाचार है, 100-200 500 दे अगर ऑफिसों में काम नहीं होते, कहीं भी चले जाओ आप, इनकी योजना है बाद में, पहले पैसा है तो आपको कुछ बताएंगे, नहीं तो कुछ नहीं मिलेगा। अच्छा जी, क्या नाम है भाई साहब आपका? राजेंद्र यादव। बड़ा नाराज हो रहे थे, बताइए। नहीं नाराज की बात नहीं है भाई, जब मजदूरी कार्ड बने हम लोग के, हम भी ऑटो चलाते हैं, उसका कोई मतलब नहीं है। सिर्फ जेब में धरने के लिए कागज दे दिया कि धर लो उसका कोई उपयोग तो हो ही नहीं रहा। उसका क्या मिल रहा है उसमें हमें? क्या मिल रहा है उसका? कुछ भी नहीं फायदा उसका हमें तो। कौन सी योजना है? कोई सी योजना नहीं है। अरे तो बेला के लोग खाएगा, बिल को खाएंगे थोड़ी भाई। बेला के कम कर दिया और क्या हो रहा हूँ मैं? बिल के अलावा कुछ काम और हो ही नहीं रहा उनको। अच्छा भाई कुछ हो भाई, फिर क्या वो कार्ड कहाँ है? वो होगा ना कार्ड तो अब घरे रखो, धर दो घरे, जेब में धर के करें उनको, कोई काम थोड़ी हो रहा उसका कार्ड का। कोई व्यवस्था में पता चले कार्ड के जो कार्ड है हम पे। तो फिर अब सरकार क्या करे? आपकी मांग क्या है? नहीं हमारी कछु मांग नहीं, हमें तो जो चलाने ही है ऑटो। सरकार जीत जाए, कोई सी जीत जाए तो खर्चा थोड़ी करेगी ऑटो की जगह। हम 4 व्हीलर दे रहे हैं भाई, 4 व्हीलर थोड़ी दे रही हमें सरकार। चलो भाई सब ऑटो वालों को ऑटो बेच दो, सबको 4 व्हीलर दे रहे हैं हम चलाने के लिए। चलाने तो हमें ऑटो ही है, इसलिए हमें नाराज कोई बात नहीं। मतलब 2.25 की कहा, 3.5 की पढ़ाई, ब्याज दुगनो ले रहे, दुगनो ब्याज मांग रहा, खा रहे। डीजल को 80 रुपया लीटर, सवारी को 10 रुपया, नहीं 5 रुपया लग रहा है सवारी, और ऊपर चढ़ रही, लड़े तैयार है। नाम क्या है? कहाँ गए भाई? नाम क्या है आपका? अभय कुमार जैन। क्या करते हैं साहब? हमारे स्टेशन पे कैंटीन है।
बड़े नाराज हो रहे थे, बताइए ना। नाराज नहीं हो रहा है। हम एक ऑटो वाले से कहते हैं, वो छोटी बाजार जाता है, वो 50 रुपए मांगता है। हमें एक बताओ, पेट्रोल 90 रुपए लीटर है, उसका भी बराबर हक है। उसको यदि 30 रुपए ना मुनाफा होवे, वो अपना नंबर छोड़ के जाता है। तो पेट्रोल 90 रुपए, गैस 1000 रुपए है। हमारे पूरे देहात, हमारा खुद का गांव है, किसी घर में गैस नहीं है। गैस 1000 रुपए की, यदि मजदूर 4 दिन मेहनत करता है, 250 रुपए उसको मजूरी मिलती है। और उसके बाद यदि मेहनत करके यदि गैस भरवाए तो 4 दिन क्या भूखा मरेगा? इसका जवाब कौन देगा? सही है। तो अब क्या करना चाहिए? हमारा जो है, जो सब्सिडी आप वापस करते हो, हमारे खाते में खुद करते हो, उसको सब्सिडी को माफ कर दिया जाए। बराबर गैस जितने की आती है उतने की दी जाए। पेट्रोल बराबर साथ देना चाहिए उसको। बीना का विधायक कैसा होना चाहिए? नहीं, बीना विधायक कोई भी बने, अच्छा बने, बढ़िया है, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। बीना का विकास हुआ कि नहीं? नहीं, बीना का विकास होगा और होना चाहिए। कोई भी बने, विकास कराना चाहिए, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। 15 साल से कोई विकास नहीं है। रिफाइनरी आने के बाद 2007 में जो बीना डेवलप हुआ है तो उतना ही हुआ है। अभी वर्तमान में गृह मंत्री खुरई विधानसभा क्षेत्र माननीय भूपेंद्र सिंह जी हैं। बीना रिफाइनरी का पैसा 25-25 लाख रुपए की किस्त खुरई विधानसभा क्षेत्र के डेवलपमेंट में लगती है, और बीना विधायक महेश राय जी हाथ बांध के बैठे रहते हैं और कुछ नहीं करते। अभी सबसे बड़ा घोटाला है बीना शहर नगर पालिका का, जो आरसीसी रोड 149 करोड़ की हुई थी, उसमें उन्होंने डामल पोत दिया है। और जो इमरजेंसी वाली जो राशि रहती है नगर पालिका में, उसको निकाली गई 55 लाख, उसका भुगतान हुआ। क्योंकि इतना घोटाला है। अभी सबसे बड़ा मुद्दा है बीना क्षेत्र के, शांत रहिए, बीना क्षेत्र का सबसे बड़ा मुद्दा है कि बीना के लोग बेरोजगार हैं। और बीना में इतना बड़ा एशिया का नंबर 1 प्लांट भारत ओमान रिफाइनरी लिमिटेड डलने के बाद, जेपी प्लांट डलने के बाद, बीना का एक भी शिक्षित लड़का वहाँ अपॉइंटमेंट नहीं है। नहीं, यही सब। हमारे पढ़े लिखे हुए लोग बेरोजगार हैं। आज जो ऑटो चला रहे हैं, जो MBBS MBA करे हुए फिर रहे, IBAA फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर नहीं, MBA करा होगा। एक सवाल करें भैया, लोग बाग बहुत है भाई साहब। हम लोग भी रिफाइनरी में काम करते हैं, मगर आज ही बेरोजगार हैं। काम करते हो, बेरोजगारी कैसी पे? भाई साहब उन लोगों ने भगा दिया ना, लोकल के ले नहीं रहे। अभी लोकल के ले नहीं रहे। लोकल भाई साहब अभी मेस में हमसे काम करवाया। ओरिजिनल बात। अभी उन्होंने डिबेट के लिए बहुत अच्छी बात करें। आप कौन सी पार्टी से हो? हम तो एक जनसेवक हैं। जनसेवक नहीं, जनसेवक तो नेता ही होते हैं। हाँ, नेता है। हाँ, कौन सी पार्टी है ये? तो फिर तुमने पहले क्यों नहीं बताया कि हम कांग्रेस के पार्टी के नेता हैं? भाई भाजपा ने नहीं, देखो नहीं, आप शब्दों का मुद्दा वाली बात, नहीं पब्लिक का मुद्दा वाली बात नहीं। आप तो सम्मत पात्र स्टाइल में बात कर रहे हो। कौन आप कर रहे हो? मैं आपसे एक बात कर रहा हूँ, सागर डिस्ट्रिक्ट में 2 अंडरब्रिज हैं। मैंने गलत ये कह दिया। मैंने आपसे ये कह दिया कि आप कांग्रेस के नेता हो, तो आपने मुझे सम्मत पात्र बना दिया। नहीं, पहले एक रिक्वेस्ट तो सुनिए, जनता की बात कर रहा हूँ कि बीना में अगर एक साल में 100 अटैक आते हैं, जिसमें से देखो क्या सर बोले, जिसमें से 90 लोग मर जाते हैं। क्यों मर जाते हैं? आप कहाँ गए थे? आप आज तक धरने पे नहीं दिखे, अखबार में फोटो क्यों नहीं खींचा? फोटो क्यों नहीं लगा? आप धरने पे ही नहीं बैठे। कांग्रेस ने वही तो गलती करी है ना। 2 अंडरब्रिज है, 1 मिनट, 2 अंडरब्रिज है, एक जलगुआ खेड़ा, एक नरियावली। नहीं, तो बीना में पहले बात तो सुनिए, फ्लाईओवर तो बन गए ना। अभी कब बन गए? अब बने हैं, अभी यहाँ की नहीं बोल रहा मैं। बीना में अगर किसी को अटैक आए ना, कांग्रेस ने विपक्ष की भूमिका क्यों नहीं निभाई? अरे हम आपसे फिर बोल रहे हैं, आप धरने पे नहीं बैठे। आपसे भाई 1 मिनट, यहाँ पे तानाशाही सरकार है। अगर मैं कांग्रेस का झंडा लेकर चलूंगा तो भूपेंद्र सिंह 151 लाख मुझे अंदर करा देगा। समझ रहे हैं आप बात? इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि बीना में किसी को अगर अटैक आता है तो हम लेके जाते हैं मरीज को सागर। एक मिनट, लेकिन 2 अंडरब्रिज में 2 सांसद रहे, सिटिंग MLA है, सिटिंग मंत्री है, केंद्रीय मंत्री है, लेकिन 2 अंडरब्रिज का RCC नहीं करा पाए। अगर 2 अंडरब्रिज का RCC करा देते तो साल में जो 100 लोग मर रहे अटैक में बीना के, 5 भी नहीं मरते, उनको इलाज टाइम पे मिल जाता है। आप बात कर रहे हैं? रेलवे ने परमिशन नहीं दी ना, नहीं, कराने को नहीं दी परमिशन। आज केंद्र सरकार है, केंद्र सरकार है, केंद्र, हम आपसे फिर कह रहे हैं, केंद्र सरकार है। 1 मिनट, केंद्र सरकार है, सिटिंग MLA है, सरकार गवर्नमेंट इनकी MP में है, सेंट्रल मिनिस्ट्री भी इनकी है। उसके साथ साथ 1 मिनट, मैं बीना का खास तौर एक मुद्दा और कहता हूँ, अगर आप इस क्षेत्र में खड़े हैं तो
आप अच्छा, आपके तैयारी साहब, पता लग गया yes, अरे हम तो आप ये बताइए कि सरकार कह रही स्वच्छ भारत अभियान, तो भोपाल डिवीजन में सबसे अगर गंदा स्टेशन है तो आज की स्थिति में बीना शहर, बीना स्टेशन। चलिए ठीक हो गई बातचीत। ये बीना के रेलवे स्टेशन पे थे, यहाँ पे कुछ मुसाफिरों से भी हमारी बात हुई है और ज्यादातर हमारी जो बात हुई है वो लोगों से हुई है, ऑटो वालों से और रिक्शे वालों से। और सबका कहना ये है कि एक एंटी इनकम्बेंसी जो निकल के आई है यहाँ पर, कि लोगों का कहना ये है कि एंटी इनकम्बेंसी है यहाँ बीना में, और कई लोगों का कहना है कि सरकार बदलनी चाहिए। कोई कहता था महेश राय को एक बार फिर से, यानी भारतीय जनता पार्टी को एक बार फिर से मौका मिलना चाहिए। अलग अलग राय हैं। ये थी हमारी बीना में खास पेशकश सागर टीवी न्यूज़ की चुनाव यात्रा। आज हम बीना के रेलवे स्टेशन पर थे और लोगों से बात की है हमने। इस पेशकश में फिलहाल इतना ही। अगर आप हमारा ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो सागर टीवी न्यूज़ के फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, और ये वीडियो आप हमारा अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब पर जाइए, सर्च कीजिए सागर टीवी न्यूज़, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल का ऑप्शन आता है थोड़ा उसको भी टंटनाइए, ताकि हमारा और आपका राब्ता बना रहे, यानी हमारी तमाम खबरों के नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएँ। चुनाव यात्रा के प्रायोजक हैं हीरो सेंट्रल मोटर्स, साक्षी ट्रैक्टर्स, BTIRT कॉलेज और विचार संस्था। शुक्रिया।